एक दिन एक बंदर पेड़ पर बैठा था और नदी में मछली पकड़ रहा था। नीचे एक प्यारी सी बिल्ली आई। उसकी आंखें मछली पर टिक गई। बिल्ली ने म्याऊं म्याऊं करके बंदर से मछली मांगी। बंदर मुस्कुराया, बोला, दोस्ती में क्या रखा है, और मछली नीचे फेंक दी। बिल्ली ने खुशी से उछलकर मछली पकड़ ली और थैंक यू बंदर भैया कहा। दोनों ने साथ बैठकर नदी किनारे धूप में मछली खाई।